आप लोग को मैं सुनाने वाला हूँ इस बाइक का जो कि साइलेंसर का साउंड आ रहा है। साइलेंसर के साउंड को आपको कैसे पहचानना है, देखिए वीडियो का एंड तक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। आप लोग देख पा रहे होंगे ये डिस्कवर जो है इसका साइलेंसर से साउंड आ रहा है, मफलर से। मैं आप लोग को सुनाऊँगा, आवाज़ सुनाऊँगा आप लोगों को इस साइलेंसर का मफलर से कैसे साउंड आ रहा है। देखिए मैं आप लोग को दिखाऊँगा। यहाँ पे एक जो कट रहता है, कट कर दिए हैं, एक बार रिपेयर किए हैं, उसका मफलर को होल्डिंग किए हैं गैस होल्डिंग से। कोई होल्डिंग करवाया था, उसके बाद भी साउंड ठीक नहीं हुआ, तो मेरे पास लेकर आया कस्टमर की मैं होल्डिंग किया हूँ, फिर भी नहीं हो रहा है बोल के। तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा किस लिए ऐसा हो रहा है। उसका एक्चुअली सामने में प्रॉब्लम है। यहाँ पे एक मफलर रहता है और यहाँ पे एक मफलर रहता है, यहाँ पे साइलेंसर का, यहाँ पे, क्योंकि इसमें साउंड निकलता है। इस बाइक के जैसे साउंड आ रहा है, मैं आप लोग को सुनाऊंगा। साइलेंसर की साउंड आ रहा है, आप लोग को जैसे लगेगा कि इंजन का साउंड आ रहा है, लेकिन ये साइलेंसर का ही साउंड है, आवाज़ है। देखिए मैं आप लोग को सुनाऊंगा। अभी ऑन हो गया है, बैटरी डाउन है, मैं किक से स्टार्ट करूंगा। आप लोग को आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। अभी देखिए साउंड नहीं आ रहा है, जैसे मैं एक्सीलेटर बढ़ा रहा हूँ तभी साउंड आ रहा है। अभी साउंड नहीं आ रहा है, देखिए साइलेंसर का। मफलर का साउंड अभी आएगा, देखिए। जैसे मैं स्पीड कर रहा हूँ तभी साउंड आ रहा है। इसका सामने ही प्रॉब्लम था, मैं होल्डिंग कर चुका हूं दोस्तों। देखिए मैं आप लोग को दिखाऊंगा। ये तीनों होल्डिंग कर दिए, तीनों जगह में। अंदर में एक पाइप रहता है, पाइप निकल गया था, इस वजह से ऐसा हो रहा था। होल्डिंग कर चुके हैं, प्रॉब्लम बहुत सॉल्व हो चुका है। देखिए वीडियो को स्टार्ट करके आप लोग को सुनाऊँगा।